तो दोस्तों आज हम बनाएंगे ब्लूटूथ स्पीकर। और ये हमारे पास गत्ते वाला डब्बा है। इसके अंदर हमें ये डबल स्पीकर लगाने हैं और ये ऑन ऑफ वाला बटन लगाएंगे और ये चार्जिंग वाली पिन लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो हमें डबल स्पीकर वाला ब्लूटूथ बॉक्स बनाना है। तो जल्दी से इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों स्पीकर बॉक्स हमारा बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हमें कनेक्शन करने हैं, तो कनेक्शन जल्दी से कर लेते हैं। सबसे पहले ये जम्पर वायर लगा लेंगे, एक ऑन ऑफ स्विच के लिए और एक चार्जिंग पोर्ट के लिए। दोस्तों सभी कनेक्शन अच्छे से हो चुके हैं। अब इसको एक बार पैक करके इसकी साउंड चेक करते हैं। इसको ऑन करके देखते हैं और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ओके हो चुका है। और ये ब्लूटूथ बॉक्स हमारा कनेक्ट हो चुका है। अब इसका एक बार साउंड चेक करते हैं। ओके दोस्तों, ये बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। आप भी अपने घर पे ऐसा ब्लूटूथ बॉक्स बना सकते हैं। बहुत ही आसान होता है बनाना।